गन है ये 1200 न्यूटन पावर का हैवी अच्छी क्वालिटी का है ये। और ये इसके टूल्स हैं, ये सारे अलग अलग टूल्स हैं। ये आप देख पा रहे हैं इसका, ये इसमें पावर का इसका कम ज़्यादा करने के लिए 1200 न्यूटन है, उसको कम भी कर सकते हैं। और ये स्पीड के लिए, नंबर के लिए, और ये ऑन ऑफ का ये इसका डिस्प्ले है। और ये लैंग्वेज चेंज करने का ऑप्शन है, ये ऑन ऑफ का, ये अभी ऑन ही है। और ये है लैंग्वेज, इसमें चाइनीज़ लैंग्वेज भी होती है, वापस इसको इंग्लिश में करने के लिए ये। और ये हम इसका इसका जो सेट करते हैं। अभी हम पावर इसकी, जैसे अभी आप देख पा रहे हैं इसमें 250 न्यूटन दिख रहा है, उसको हम प्लस से ये बढ़ा सकते हैं। इसका हाईएस्ट ये 1200 न्यूटन है, ये 1200, ठीक। और ये इसके नंबर्स और ये इसकी स्पीड, लोअर, मिडल और हाई। हम ये यहाँ से इसको प्रेस करेंगे, ये काफ़ी हैवी है ये। आपको ऐसे एग्जाम्पल के लिए हाथ में दिखा रहा हूँ। ये इस तरह से हम इसको, और ये अलग अलग शेप में टूल्स हैं सारे बॉडी के पार्ट्स के अकॉर्डिंग। ये सब अभी ये टी शेप है। और ये इसके रबर है एक्स्ट्रा इसके आगे लगाने के लिए। और ये इस तरह की पैकिंग में होगा। ये विंटा कंपनी का ओरिजिनल प्रोडक्ट है। वापस ऑफ करने के लिए भी हम इसको यहाँ से क्लिक करके ऑफ करेंगे। और भी आपको कायरोप्रैक्टिक के और ये सॉफ्टवेयर वगैरह इस तरह के प्रोडक्ट चाहिए तो हमारे पास मिलेंगे अच्छे रेट में आपको। ये स्टार इंडिया, करोल बाग, दिल्ली में आप ये परचेज़ कर सकते हैं। और हमें डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट डिटेल्स है, वहाँ से भी आप हमें कनेक्ट कर सकते हैं।